بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. میں ہوں آپ کا آن لائن ٹیوٹر شہاب اسلام، اور آج کی اس ویڈیو کے اندر مائیکروسافٹ ایکسل میں میں ایڈوانس لیول کی مارک شیٹ بتانے جا رہا ہوں. اس سے پہلے بھی میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے اس کے حوالے سے، لیکن اس میں کچھ ایڈوانس فارمولے اور آپشنس میں سمجھاؤں گا آپ کو، کیونکہ نارملی جو مارک شیٹس بنائی ہوئی ہیں یہ بناتے ہیں ہم لوگ، اس میں پرسنٹ ریزلٹ، گریڈ، اف کنڈیشن لگاتے ہیں، نیسٹیٹیو اور پرسنٹ اور سم وغیرہ کے فارمولے ہیں، لیکن اس کے اندر میکسیمم، منیمم، ایوریج، رینک، یہ سارے فارمولے اس ویڈیو میں کور کریں گے. تو آئیے مائیکروسافٹ ایکسل کو اوپن کرتے ہیں. مائیکروسافٹ ایکسل کو اوپن کرنے کے بعد ایک ورک بک انسرٹ کریں گے ہم. ورک بک انسرٹ کرنے کے بعد یہاں سے سب سے پہلا کالم اسٹارٹ کرتے ہیں، سیریل نمبر. کیپس لاک میں کام کرنا ہے کیپیٹل کے اندر، تو کیپس لاک آن کر لیں. سیریل نمبر، سیٹ نمبر، انرولمنٹ نمبر، نیم، اردو، میتھ، انگلش، بایو، پریکٹیکل آف بایو، اس کے بعد آپ 10 مارکس، آپ 10 مارک کے بعد میکسیمم مارکس، پرسنٹیج، گریڈ، ریزلٹ. ریزلٹ دو طریقے سے کیلکولیٹ کریں گے اس کے اندر، جو پہلے ہم اف کنڈیشن کی مدد سے بتائیں گے، اور دوسرا جیسے اف کنڈیشن سے ہم سیپریٹ ہر سبجیکٹ کے نمبر کو چیک کر کے ریزلٹ بناتے ہیں، اسی طرح ہم ایوریج سے بھی ریزلٹ نکال سکتے ہیں. تو دو کالم میں ریزلٹ کے رکھ رہا ہوں یہاں پہ، دونوں طریقے سے میں ریزلٹ کیلکولیٹ کرنے کا طریقہ بتاؤں گا آپ کو. اس کے بعد پوزیشن ہولڈر، سب سے زیادہ یعنی ہائیسٹ پرسنٹیج کس کی ہوگی، وہ بھی ہم فارمولے سے کیلکولیٹ کر کے نکالیں گے. پوزیشن ہولڈر کے بعد ایوریج، اسٹوڈنٹ ایوریج کتنی آئی ہے، کیا ایوریج رہی ہے، جیسے ہم نارملی پوچھتے ہیں ریزلٹ کے بعد، تو وہ ہم ایوریج فارمولے سے کیلکولیٹ کریں گے. ایوریج کے بعد ایوریج ریزلٹ کر لیتا ہوں میں، F2 کر کے ایڈٹ کیا میں نے سیل کو، اور اسپیس کے بعد ایوریج ریزلٹ کا کالم بنا دیا یہ میں نے. اس کے بعد منیمم، سب سے کم پرسنٹیج اگر دیکھنی ہوگی تو وہ بھی ہم کیلکولیٹ کریں گے اس کے اندر، اور ٹوٹل اسٹوڈنٹ کتنے اسٹوڈنٹ کا ڈیٹا ہے یہ، یعنی مارک شیٹ جو ہم کام کر رہے ہیں، اور لاسٹ میں فارمولا لگا دیں گے رینک کہ فرسٹ کون ہے، سیکنڈ کون ہے، تھرڈ کون ہے. یہ کالم رینک سب سے لاسٹ کالم آ گیا یہاں پہ. اب سارے کالم یہاں بنانے کے بعد آل سلیکٹ کر رہے ہیں ہم، سلاک سلیکٹ کرنے کے بعد کسی بھی ایک کالم پہ ڈبل کلک کریں گے، بلکہ آپ یہاں سے سلیکٹ کریں گے اے اور ون، جہاں دیا ہوا ہے اس کے کارنر پہ جو بلینک اسپیس آ رہی ہے، ادھر کلک کر کے کسی بھی ایک کالم پہ ڈبل کلک کریں گے تو آٹو فٹ ہو جائیں گے سارے کالم وتھ جو ہوگی. اس کے بعد پریکٹیکل آف بایو، یہ بہت زیادہ بڑا آ رہا ہے کالم، اس کو شارٹ کر لیتے ہیں، یا تو ہم ایف ٹو پریکٹیکل آف بایو اس طرح سے ڈبل کلک کر کے کالم کو آٹو فٹ کیا ہے میں نے ٹاپ سے. اسی طرح ٹوٹل اسٹوڈنٹ، پوزیشن ہولڈر، ٹھیک ہے. اب یہاں سب سے پہلے سیریل نمبر انسرٹ کرنی ہے. سیریل انسرٹ کرنے کے بعد جہاں تک ہمیں نام چاہیے،
जितने स्टूडेंट की रिपोर्ट शीट बना रहे हैं वहाँ तक हम इसको ड्रैग करेंगे, सीट नंबर जैसे मिसाल के तौर पे A1223, इसको इसी तरह ड्रैग कर देंगे, 4, 5, 6 होकर आ जाएगी। इन्वॉल्वमेंट नंबर 3 4 3 2 4 2 4 3 2, फिर /4 3, इंटर, ड्रैग, डबल क्लिक, ऑटो फिट कर रहा हूँ मैं यहाँ। नेम के अंदर स्टूडेंट के तमाम जो नाम होंगे वो सारे हम टाइप करेंगे इसके अंदर। नाम के कॉलम को भी डबल क्लिक करके कॉलम की विड्थ को बड़ा कर रहा हूँ मैं यहाँ से। उसके बाद सब्जेक्ट्स, मार्क्स, जिसमें जितने नंबर हैं स्टूडेंट्स के वो मार्क यहाँ टाइप कर रहे हैं। प्रैक्टिकल ऑफ बायो 25 में से नंबर आएंगे, तो इसलिए इसको हम 25 से नीचे रखेंगे नंबर्स को। 16, 22, 18, 15, 12। ऑप्टेन मार्क्स में सबसे पहले फार्मूला लगेगा यहाँ, सम फार्मूला। जो नंबर्स आ रहे हैं यहाँ पे, फर्स्ट रॉ की जो डिटेल है ये सारे नंबर प्लस करने, और प्लस करने के लिए एक्सेल में सम का फार्मूला लगाते हैं। इज इक्वल लगाएंगे, SUM, ब्रैकेट ओपन के बाद माउस से जाएंगे, इस सेल पे क्लिक करके रखना है। क्लिक करते हुए तमाम जितने सेल हमें प्लस करने हैं वहाँ तक क्लिक करते हुए ले जाएं। आप क्लिक छोड़ें, ब्रैकेट क्लोज, शिफ्ट के साथ ज़ीरो का बटन दबाएंगे ऊपर, अल्फ़ाबेट के जो नुमेरिक कीज दी हुई हैं तो ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद जो फार्मूला फर्स्ट सेल में लगाते हैं वो ड्रैग कर देते हैं हम, तो इसी सेल पे दोबारा क्लिक करेंगे, माउस पॉइंटर कॉर्नर सेल पे ले जाएंगे, ड्रैग मोट कर्सर शो हो रहा है इसको क्लिक करते हुए, जहाँ तक नंबर्स, नाम वगैरह डेटा बनाया हुआ है वहाँ तक इस फार्मूले को हम ड्रैग करके टोटल ऑप्टेन मार्क पता करेंगे। तो इस तरह से हमारे सामने ऑप्टेन मार्क्स आ जाएंगे तमाम स्टूडेंट के, मैक्सिमम मार्क्स ये हम खुद मैनुअली टाइप करेंगे यहाँ पे। जैसे मिसाल के तौर पे ऑप्टेन मार्क्स हमने प्लस किए तमाम सब्जेक्ट्स के जो फर्स्ट नंबर आ रहे थे, सम के फार्मूला लगाया और उसको ड्रैग कर दिया। अब मैक्सिमम मार्क्स जैसे 50 नंबर हैं तो ये 100 में से आ रहे हैं, 100 100 100 टोटल यहाँ हमने, यहाँ एक कॉलम हमसे मिस हो गया है। यहाँ अब एक कॉलम हमें चाहिए, सब्जेक्ट इस्लामियत के नंबर हमने यहाँ ऐड नहीं किए हैं, टोटल 5 सब्जेक्ट रखने। इस पे उसके ऊपर भी काम कर सकते हैं लेकिन मैं टोटल पूरे 5 सब्जेक्ट की बना कर दिखा रहा हूँ। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अगर इस तरह की कोई मिस्टेक हो जाती है तो हम टॉप कॉलम पर जाएंगे जहाँ पर हमें कॉलम ऐड करना है, वहाँ पर क्लिक करेंगे, पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ राइट क्लिक करके इंसर्ट पर क्लिक करते हैं तो एक कॉलम इसमें ऐड हो गया इस्लामियत, और इधर भी इसके इस्लामियत के मार्क्स मैं ऐड कर रहा हूँ। अब ठीक है, यहाँ पर टोटल 5 सब्जेक्ट हो गए हमारे। अब जैसे 50 नंबर्स आ रहे हैं, 100 100 100, 3 और टोटल 5, 500, और 25 नंबर का हमारा प्रैक्टिकल हो गया, तो मैक्सिमम मार्क उनका जो टोटल होगा वो हम यहाँ लिखेंगे, 500 टोटल सब्जेक्ट्स,
सौ सौ अगर हम लगा रहे हैं यहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड के हिसाब से, तो फिर 500 ये और 25 पासिंग मार्क्स प्रैक्टिकल के होते हैं, तो 525 हम यहाँ टाइप करेंगे और मैनुअली लिखना है ये, हमें कोई फार्मूला नहीं होगा इसका, मैनुअली कैलकुलेट करने के बाद इसको हम सिंपल नीचे तक ट्रैक करा देंगे, तो यही जो वैल्यू होगी रिपीट होकर आ जाएगी। इसके बाद परसेंटेज, परसेंटेज के लिए ऑफ 10 मार्क इक्वल इज इक्वल का साइन लगाएंगे, ऑफ 10 मार्क सिलेक्ट करेंगे, डिवाइड मैक्सिमम मार्क्स और मल्टीप्लाई, टाइप होगा 9 के ऊपर जो राइट साइड नोमेरिक की जीवियर स्टेरिक का बटन होता है, मल्टीप्लाई के लिए लगाएंगे, और परसेंटेज के लिए मल्टीप्लाई के बाद आप 100 टाइप करेंगे, 100 टाइप करेंगे एंटर, एंटर करने के बाद दोबारा इसी सेल पे क्लिक करेंगे और माउस पॉइंटर कॉर्नर सेल पे लाके इसको नीचे तक ड्रैग कर देंगे। अब पॉइंट के बाद की वैल्यू को अगर कम करना है तो फिर हम यहाँ से आएंगे होम मेन्यू में, नंबर के बाद नंबर पे हमें डिक्रीज दिया हुआ है, लेकिन पहले कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ से जाके डिक्रीज ग्रेड निकलता है परसेंटेज से इज इक्वल इफ ब्रैकेट ओपन सिंपल परसेंटेज सेलेक्ट करेंगे शिफ्ट के साथ ग्रेटर देन, ये जो हम कॉमा लगाते हैं उसके साथ फुल स्टॉप का बटन दिया हुआ है, डॉट एम एम के बराबर में लेस देन है और उसके बराबर में ग्रेटर देन होता है, तो शिफ्ट के प्रेस करेंगे फिर ये ग्रेटर देन आएगा, इक्वल हम यहाँ लगा रहे हैं इक्वल है 90 कॉमा इन्वर्टेड कॉमा, इनको आप पोजीशन होल्डर ग्रेड दें। अगर यहाँ प्रॉब्लम आ रही है, देखने में दिक्कत हो रही है, तो आप यहाँ फार्मूला बार में देख लें, जिस सेल पर हम काम कर रहे हैं फार्मूला लगा रहे हैं वो फार्मूला बार में हमें शो कर रही होती है फार्मूला बार उस फार्मूले को, तो हम यहाँ इक्वल इफ हमने कहा इक्वल इफ ब्रैकेट ओपन परसेंटेज ज़्यादा या बराबर है 90, जो ट्रू या फॉल्स कंडीशन होती है। अभी हम यहाँ जो ग्रेड का फार्मूला लगाएंगे वो नेस्टेड इफ होता है, ट्रू में ही हर कंडीशन ट्रू में चल रही होती है, तो यहाँ पे ट्रू कंडीशन हो या फॉल्स कंडीशन इफ जब भी हम लगाते हैं हमेशा ट्रू और फॉल्स कंडीशन इन्वर्टेड कॉमा में आती है, तो हमने कॉमा इन्वर्टेड कॉमा लगाया यहाँ पर, एंटर के बराबर वाला बटन होता है, इन्वर्टेड कॉमा शिफ्ट के साथ दबाएंगे तो ये आएगा, इन्वर्टेड कॉमा लगाने के बाद पोजिशन होल्डर टाइप के, यानी हमने ये रखा है रूल जहाँ की हम ये अटेंडेंस शीट बना रहे हैं, मतलब मार्कशीट बना रहे हैं, तो वहाँ पर ये रूल है कि ग्रेटर 90 पोजीशन होल्डर होगा, तो हमने ट्रू कंडीशन इन्वर्टेड कॉमा पोजीशन होल्डर टाइप करी फिर कॉमा लगा दिया। इसी तरह अब ग्रेटर 80, ग्रेटर 70, ग्रेटर 60, ग्रेटर 50 सबको ग्रेट यहाँ पर बनाने, तो इसके साथ आप फिर इफ़ लगाएं, ब्रैकेट ओपन करें, सिलेक्ट वही फर्स्ट सेल होता है परसेंटेज वाला, ग्रेटर इक्वल अब 80 हो गया कॉमा इन्वर्टेड कॉमा, इसको हमने कहा ए प्लस करें, फिर इन्वर्टेड कॉमा और कॉमा अगेन, फिर इफ वही फर्स्ट सेल परसेंटेज वाला सिलेक्ट, ग्रेटर इक्वल 70 कॉमा इन्वर्टेड कॉमा, इनको हमने कहा ए ग्रेड दे दें, फिर इफ ब्रैकेट ओपन परसेंटेज ग्रेटर इक्वल 60 कॉमा इन्वर्टेड कॉमा, इनको हमने कहा बी ग्रेड दे दें, फिर इन्वर्टेड कॉमा बंद कॉमा, फिर इफ ब्रैकेट ओपन अगेन वही फर्स्ट परसेंटेज वाला सेल ग्रेटर इक्वल 50 कॉमा इन्वर्टेड कॉमा सी, सी ग्रेड देने के बाद फिर इन्वर्टेड कॉमा कॉमा अगेन इफ ब्रैकेट ओपन परसेंटेज ग्रेटर इक्वल 40 कॉमा इन्वर्टेड कॉमा डी ग्रेड, फिर इन्वर्टेड कॉमा कॉमा। अब आखिरी कंडीशन जो होती है वो हम क्या करेंगे, 40 ग्रेटर हमने कहा तो डी ग्रेड होगा, अब 40 से जो लेस देन परसेंटेज होगी वो सारे फेल करने हैं, तो हमने यहाँ पर ब्रैकेट ओपन किया, सॉरी इफ लगाया, फिर ब्रैकेट ओपन परसेंटेज, अब जो साइन आ जाएगा वो लेस देन आ जाएगा, लेस देन का मतलब होगा कम, कम किसके 40 कॉमा इन्वर्टेड कॉमा, यहाँ हमने कंडीशन दे दी फेल। अगर हमें कोई और कंडीशन आगे चलानी होती तो फिर हम क्या करते हैं यहाँ कॉमा लगाते, लेकिन अब सारी तमाम कंडीशन कंप्लीट हो गई है तो कॉमा लगाने की ज़रूरत नहीं है, जितनी दफ़ा इफ़ यहाँ पे लगाए उतनी दफ़ा ब्रैकेट क्लोज होगा, एक दो इफ़ हमने ओपन किया था ब्रैकेट तो क्लोज किसी का नहीं हुआ, तो इस तरह से जब हम फार्मूला लगाते हैं तो लास्ट में एक साथ सबके ब्रैकेट क्लोज होते हैं, 1 टाइम 2 3 4 5 6 7 टोटल 7 दफ़ा हमने इफ़ कंडीशन लगाई है ब्रैकेट ओपन किया है, तो एंड में आप 7 दफ़ा 7 टाइम ब्रैकेट क्लोज करेंगे, 2 3 4 5 6 7 एंटर, दोबारा इसी सेल पर माउस पॉइंटर लेकर आए, माउस कर्सर लाने के बाद कॉर्नर सेल पे ड्रैग मोड से इसको नीचे तक ड्रैग करें,
तो यहाँ सबका जो ग्रेड होगा वो आपके सामने आ जाएगा। फार्मूला चेक करने के लिए एक काम आप ये कर सकते हैं, जो सेल कैलकुलेट किए हैं कैलकुलेशन में फार्मूला सम लगा के, परसेंटेज लगा के और ग्रेड बनाया हमने, तो इसमें जब चेंजेस होगी ग्रेड ऑटोमेटिकली आपका चेंज होगा। तो यहाँ नंबर्स चेंज करके आप रिज़ल्ट को वहाँ चेक कर सकते हैं कि फार्मूला सही काम कर रहा है या नहीं। देखें ए प्लस हो गई, परसेंटेज 80 से ग्रेटर है तो हमने ए प्लस कहा था, 90 पे हमने ग्रेटर पोजीशन होल्डर शो करने का कहा है, तो अब 90% होती है तो पोजीशन होल्डर। और आगे आप कंटिन्यू करते हैं रिजल्ट को, फार्मूले को। रिज़ल्ट मैंने दो कॉलम बनाए थे, यहाँ बताया आपको दो कॉलम के से मैं आपको रिजल्ट कैलकुलेट करने बताऊँगा फार्मूलों से। तो इज इक्वल इफ ब्रैकेट ओपन, आप सबसे पहली कंडीशन, अगर सिंपल एक से ज़्यादा लॉजिकल करेक्टर होते हैं तो फिर हम एंड का यूज़ करते हैं इफ़ के साथ। और एंड किस सूरत में करते हैं कि किसी एक सब्जेक्ट में भी अगर वो कंडीशन नहीं है जो हम एंड के अंदर लगा रहे हैं, तो आप फॉल्स कंडीशन का आंसर करेंगे इफ़ से हम ये ऑर्डर करते हैं। तो आप देखें, मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। इज इक्वल इफ़ लगाया ब्रैकेट ओपन एंड, अभी जब फार्मूले के साथ फार्मूला लगा रहे होते हैं तो वो फार्मूला वर्किंग में नहीं होता, अभी इफ़ काम नहीं कर रहा, एंड का ब्रैकेट ओपन है तो एंड वर्किंग में। हमने सबसे पहले कहा लॉजिकल, फर्स्ट सब्जेक्ट लाइक ग्रेटर इक्वल, क्या ये बराबर या ज़्यादा 33 है, अभी हम 33 है तो करना क्या है आगे एक्शन, वो इफ़ में हम बताएंगे, अभी सिर्फ हम कंडीशन सेट कर रहे हैं। फिर अगर यहाँ दिक्कत आ रही है देखने में, तो आप यहाँ फार्मूला बार के अंदर जाके फार्मूला देख सकते हैं, इफ़ ब्रैकेट ओपन एंड ब्रैकेट ओपन सिलेक्ट फर्स्ट सब्जेक्ट। अब हर सब्जेक्ट में हमें चेक करना है ग्रेटर इक्वल 33 मार्क्स, मैक्सिमम पासिंग मार्क्स जो होते हैं, मिनिमम पासिंग मार्क्स होते हैं वो 33 होते हैं, तो हर सब्जेक्ट में हमें चेक करना है, तो इसलिए हमने एंड फार्मूला यूज़ किया। अब फर्स्ट सब्जेक्ट हमने कहा ग्रेटर इक्वल 33 है कॉमा सेकेंड सब्जेक्ट आएगा, सिलेक्ट सेकेंड सब्जेक्ट, ग्रेटर इक्वल का साइन लगाएंगे 33 कॉमा, फिर थर्ड सेकेंड सब्जेक्ट के बाद थर्ड सब्जेक्ट सिलेक्ट, ग्रेटर इक्वल पासिंग मार्क्स कॉमा 33 कॉमा के बाद फिर फोर्थ सब्जेक्ट ग्रेटर इक्वल 33 कॉमा, फाइव सब्जेक्ट ग्रेटर इक्वल 33 कॉमा, इसी तरह टोटल पांच हो गए प्रैक्टिकल के लिए। फिर क्या करेंगे, कॉमा के बाद प्रैक्टिकल सिलेक्ट, ग्रेटर इक्वल मिनिमम प्रैक्टिकल 25 में से दे रहे हैं तो 9 वाला जो होगा वो पास होगा, तो हमने कहा प्रैक्टिकल ज़्यादा या बराबर है 9। अब यहाँ जितने लॉजिकल सेल आ रहे थे कॉलम हमें चेक करने थी वैल्यू मिनिमम 33 वाली, तो हमने वो फार्मूला एंड के ज़रिए सेट कर दी कंडीशन। अब जैसे ही देखें, यहाँ ब्रैकेट क्लोज करता हूँ मैं, इफ़ेक्टिव हो जाएगा यहाँ, देखें एंड की जगह भी आ गया, यानी एंड जो है हमने लॉजिकल टेक्स्ट दे दिया, उसकी ट्रू कंडीशन देनी है तो कॉमा लगाएं, फिर इन्वर्टेड कॉमा, यानी अगर ऐसा है तो क्या होना चाहिए, हमने कहा पहला ऑप्शन पास, यानी सब अगर ज़्यादा या बराबर 33 है तो सबको पास, फिर इन्वर्टेड कॉमा कॉमा, अगर ऐसा नहीं है तो दूसरी, यहाँ देखें कंडीशन कह रहा है फॉल्स में क्या दूँ, अगर ऐसा नहीं है तो फिर इन्वर्टेड कॉमा फेल, ये मैंने आपको बताया है अभी पहले भी कि जो फॉल्स या ट्रू कंडीशन होगी वो आप इन्वर्टेड कॉमा में लिखते हैं, फिर इन्वर्टेड कॉमा बंद ब्रैकेट क्लोज, एंड ओपन किया था एंड का ब्रैकेट यहाँ क्लोज हो गया, इफ़ ओपन किया था इफ का ब्रैकेट यहाँ क्लोज, इंटर ड्रैग करेंगे, तो इस तरह से जो हमारा 33 से ज़्यादा होंगे वो सारे पास और जो 33 कम होंगे वो सारे फेल। अब देखें यहाँ पे इनके बाहर आ रहे हैं, इनका रिजल्ट यहाँ पे फेल दिया हुआ, इसको मैं 45 करता हूँ तो यहाँ फेल की पास हो जाएंगे, ये देखें यहाँ से बिल्कुल फार्मूला सही लगाया है हमने, यहाँ पास का आंसर आ रहा है हमारे पास। रिजल्ट को हम एक और तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि परसेंटेज जिसकी लेस देन 40 भी वो फेल, बाकी ऊपर वाले सारे पास। तो हमने यहाँ एक और तरीका जो मैंने कहा था रिजल्ट का बताऊँगा, इस तरह से करेंगे ब्रैकेट ओपन परसेंटेज सिलेक्ट लेस देन 40, यानी कम है 40 के तो कॉमन वाइट कॉमा फेल, फिर इनवाइट कॉमा कॉमा, फिर इनवाइट कॉमा नहीं है तो फिर दूसरा ऑप्शन ऑलरेडी हमारे पास क्या बचेगा कि लेस देन 40 नहीं है तो ज़्यादा वाले जो 40 होंगे उनको हमने कहा पास, ब्रैकेट क्लोज एंटर, ड्रैग ड्रैग करने के लिए फार्मूला कंट्रोल जेड से अंडू करता हूँ मैं, बता देता हूँ आपको शिफ्ट के साथ दोबारा से सेल पर एंटर करते हैं, नीचे आएंगे दोबारा से सेल पर, शिफ्ट के साथ एरो से आप जहाँ तक ड्रैग करना है फार्मूला सेल सेलेक्ट करें, कंट्रोल डी
ड्रैग कर दें, उसके बाद पोजीशन होल्डर देखना है अगर हमें, तो यहाँ पर हम फॉर्मूला लगाएंगे मैक्सिमम और ऑल परसेंटेज कि कितनी परसेंटेज आई है जो पोजीशन होल्डर है उसकी सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ सबसे हाईएस्ट जो होगी वो परसेंटेज वाला आपके सामने आ जाएगा। एवरेज देखनी है, एवरेज रिजल्ट के लिए एवरेज फार्मूला सिलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट ओपन, और यहाँ से परसेंटेज का ऑल कॉलम सिलेक्ट, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। इसी तरह मिनिमम देखना है, तो यहाँ सबसे कम किसके आए नंबर, तो यहाँ मिनिमम फार्मूला लगाएंगे, परसेंटेज ऑल सिलेक्ट, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। इसी तरह टोटल स्टूडेंट देखना है, तो फिर काउंट फार्मूला लगाएंगे यहाँ पर। काउंट फार्मूला लगाने के बाद ऑल यहाँ पे जो सेल आ रहे हैं परसेंटेज के वो सिलेक्ट करें, ब्रैकेट क्लोज। तो टोटल कह रहे हैं 11 स्टूडेंट की ये रिपोर्ट शीट है। इसके बाद लास्ट कॉलम रैंक का आ रहा है। रैंक के लिए हम फार्मूला लगाएंगे इक्वल रैंक, ब्रैकेट ओपन, फर्स्ट सेल सिलेक्ट परसेंटेज वाला, कॉमा, ऑल कॉलम सिलेक्ट, F4 बटन दबाएंगे, डॉलर साइन, कॉमा, ज़ीरो, डिसेंडिंग ऑर्डर में काम करेगा, एंटर। और इसे आप ट्रैक कर दें, तो जो सबसे हाईएस्ट परसेंटेज होगी वो पोजीशन में रैंक के अंदर 1 होगा, 2, 3, 4 जो इस तरह से होगा वो आपके सामने रिजल्ट सामने आ जाएगा। तो यहाँ तक ये मार्कशीट जो है वो कंप्लीट हो गई। अब इसकी हम फॉर्मेटिंग कर लेते हैं, ऑल सिलेक्ट कर लें। ऑल सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से बॉर्डर, बॉर्डर देने के बाद अलाइन सेंटर करना, सेंटर कर लें इसको, सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से कलर, हेडिंग के लिए हम यहाँ से सेल सिलेक्ट कर रहे हैं, हेडिंग आ जाएगी यहाँ पे ABC ग्रामर स्कूल, रिजल्ट शीट। इसको हम यहाँ से दोबारा क्लिक करेंगे, कर्सर इसके ऊपर लाए, राइटिंग कलर, फॉन्ट, ये इसको हम यहाँ से हटा देते हैं, रिजल्ट शीट ABC ग्रामर स्कूल करके इसको साइज बड़ा करते हैं यहाँ से, राइटिंग, इसको मर्जन सेंटर कर देते हैं, रिजल्ट शीट 2018 और एड्रेस करीमाबाद कराची FP एरिया, ब्रैकेट। इस तरह से कंप्लीट हो जाती है। यहाँ से फॉर्मेटिंग आप अपने हिसाब से अपनी मर्ज़ी से भी कर सकते हैं, कलर स्टाइल जिस तरह से आप जितनी अच्छी फॉर्मेटिंग कलर वगैरह सेलेक्ट करेंगे आपका काम उतना ही अच्छा नज़र आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी एक्सेल सीख पाएँ बेसिक सीरीज। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शहाब इस्लाम को इजाज़त दीजिए, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।